हेलो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज बनाएंगे चीज़ी वाली मैगी जो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही जल्दी बन जाएगी। लीजिए एक पैन, उसमें डालिएगा थोड़ा सा तेल, थोड़ी हरी मिर्च डालिएगा, मैगी डालिएगा, फिर मैगी मसाला डालिएगा, मक्खन डालिएगा और फिर इसमें डालिएगा आप स्लाइस वाली चीज़। अगर आपके पास स्लाइस वाली चीज़ नहीं है तो आप डालिएगा यहाँ पे मोज़रेला चीज़ या कोई भी चीज़ ले लीजिए। नमक डालिए, अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए। आपकी झटपट मैगी एकदम बनकर के 2 मिनट वाली तैयार है। अगर आप हिंदुस्तानी हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करिए। अगर एफबी पे हैं तो फॉलो करिए, इंस्टाग्राम पे है तो फॉलो करिए और यूट्यूब पे है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।